नमस्कार। प्रगतिशील किसान यूट्यूब चैनल पर आपका हार्दिक स्वागत है। तो जो किसान भाई हमारे साथ नहीं जुड़े हैं वो पहले कृपया करके चैनल को सब्सक्राइब कर ले, ताकि ट्रैक्टरों की और खेती वगैरह की वीडियो आपको मिलती रहे। तो किसान भाइयों, किसान का कॉल आया था कि हमारा ट्रैक्टर डाल दो, तो मैं आज दोराड़ा मेरठ आया हुआ हूँ। ये ट्रैक्टर है जी मैसी फर्गूसन 241। बहुत सारे भाइयों के किसान भाई कमेंट आ रहे थे कि 241 बोला तो मैसी, तो ये है जी 241 2018 मॉडल है, नवंबर दिसंबर का। और ट्रैक्टर पड़ा है बिल्कुल नया, पूरे ट्रैक्टर पर लेमिनेशन करा रखी है। देखो टायर भी ऐसे के ऐसे ही हैं, 100 के 100 पैसे। ये मरगाड़ परगाड़ सब पे लेमिनेशन है, ताकि मतलब सेफ्टी से चला रखा ट्रैक्टर। ये 2018 मॉडल, मेरठ का ही नंबर है ना ये, और नंबर भी मेरठ का ही है, यूपी 15। और जी 163.5 घंटे चल रहा है ये। ठीक है जी, अगर किसी किसान भाई को आवश्यकता हो तो हम डिस्क्रिप्शन में नंबर डाल देंगे, आप कॉल कर सकते हो। ट्रैक्टर बिल्कुल नया है, ये देखो। पायदान पे भी कोई स्क्रैच नहीं है इसके। और इसकी कीमत बताई है इन्होंने 4,95,000 रुपये। तो अगर किसी किसान भाई को आवश्यकता हो, बिल्कुल नया ट्रैक्टर है, तो लगभग 1,00,000 रुपये का फ़ायदा है नया लेने में, क्योंकि 14-15 हज़ार रुपये का तो पंप लग रहा है इस पर। वीडियो पसंद आए तो लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें किसान भाई। ट्रैक्टर बिल्कुल नया है जी, किसी को आवश्यकता हो तो संपर्क जरूर करें। एक बार से स्टार्ट करके और दिखा दूँ मैं आपको। कोई ट्रैक्टर बिल्कुल साफ सुथरा है। धन्यवाद।